नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर सूर्यकांत, विभागाध्यक्ष रेस्पिरेटरी मेडिसिन विभाग, किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी लखनऊ। 13 मार्च को पूरी दुनिया में निद्रा दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि देश दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं कि जिनको रात को ठीक से नींद नहीं आती है, या रात को सोते हैं तो उनको खर्राटे आते हैं, जिससे कि बार बार उनकी नींद खुल जाती है। इन्हीं सब नींद संबंधी समस्याओं को समाज में लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के लिए हम मनाते हैं विश्व निद्रा दिवस, यानी कि वर्ल्ड स्लीप डे। और ये मनाते हैं हम हर 13 मार्च को। तो हम इस पे क्या करते हैं? हम चिकित्सक होने के नाते हम समाज में ये बताते हैं कि जिस तरह से आपकी गाड़ी की सर्विसिंग जरूरी है, आपकी गाड़ी में ऑयलिंग जरूरी है, ग्रीसिंग जरूरी है, उसी तरह रोज 8 घंटे, कम से कम 6 से 8 घंटे की नींद जरूरी है। वो इसलिए है क्योंकि दिन भर जब हम सक्रिय रहते हैं तो छोटी मोटी ट्रिवियल इंजरीज होती हैं, सेलुलर लेवल पर, टिश्यू लेवल पर, ऑर्गन लेवल पर, हमारे मन में भी, हमारे मस्तिष्क में भी, हमारी मांसपेशियों में भी। ये बहुत छोटी मोटी, हम कह सकते हैं कि छोटी मोटी इंजरीज होती रहती हैं। इन सब की जब हम रात को 6 से 8 घंटे की एक साउंड स्लीप लेते हैं तो हीलिंग होती है। यानी हमारी रोज रात को जो शरीर रूपी हमारा वाहन है वो रोज कार्यशाला में जाता है, वर्कशॉप में जाता है और उसकी रिपेयरिंग होती है। अगर हमारी नींद ये पूरी नहीं होती है, साउंड स्लीप नहीं आती है, या हम खर्राटे लेते हैं सोते समय, तो खर्राटे लेने वालों की नींद बीच बीच में टूट जाती है। और इसके साथ साथ खर्राटे लेने वालों की एक समस्या और हो जाती है कि नींद टूटने के साथ साथ उनका जो ऑक्सीजन का प्रवाह है, जो सांस का प्रवाह है सांस की नली के माध्यम से, वो भी प्रभावित होता है। और ऑक्सीजन की जो हमारी डिमांड है शरीर की, वो पूरी नहीं हो पाती है। इस स्थिति को कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, अर्थात सांस की नली में रुकावट सोने के दौरान हुई और उसके कारण सांस रुकी। ऐसा कई रात में कई चक्रों में होता है। तो क्या होता है खर्राटे लेने वालों को कि उनको ऑक्सीजन की क्रॉनिक इंटरमिटेंट हाइपोक्सिया हो जाती है। हम इस मेडिकल टर्म को आपको इस तरह समझाते हैं कि जैसे ऑक्सीजन के रात का रिक्वायरमेंट का हमारा एक कोटा है, तो वो ऑक्सीजन पूरी अंगों को नहीं मिल पाती है। तो ब्रेन में ऑक्सीजन की कमी हुई तो ब्रेन अटैक यानी फालिज का शिकार हो गए लोग। हार्ट में ऑक्सीजन की कमी हुई तो हार्ट अटैक का शिकार हो गए लोग। खून की नसों में अगर ऑक्सीजन की कमी हुई तो ब्लड प्रेशर का शिकार हो गए लोग। पैंक्रियाज के अंदर अगर ऑक्सीजन की कमी हुई तो बीटा सेल्स डैमेज हुई और हम डायबिटीज़ का शिकार हो गए। ऐसी बहुत सी बीमारियां हैं। और दोस्तों हाँ बता दें, जो लोग खर्राटे लेके रात पर सोते हैं उनको ये मत मानिएगा कि वो घोड़े बेचकर सो रहे हैं या बड़े चैन से सो रहे हैं। वो रात भर बेचैन रहते हैं। सुबह उठते ही उनको सिर दर्द होता है, फ्रेशनेस नहीं महसूस होती है, दिन भर उनको नींद आती रहती है। और हाँ, अगर दोस्तों वो ड्राइवर हैं या गाड़ी चला रहे हैं तो उनको गाड़ी चलाते समय भी झपकी आ जाती है और एक्सीडेंट कर बैठते हैं। दुनिया में एक बहुत बड़ा कारण एक्सीडेंट का वो खर्राटे और उससे रिलेटेड ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को माना गया है। मेरा स्वयं का किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी रेस्पिरेटरी मेडिसिन विभाग में एक शोध है जो ये कहता है कि जो ड्राइवर हैं उनको ड्राइविंग लाइसेंस इशू करने से पहले ये देखा जाना चाहिए कि कहीं उनको खर्राटे तो नहीं आते हैं या निद्रा की कोई समस्या तो नहीं है। अगर ऐसा है तो उनको पहले उसकी जांच होनी चाहिए, नहीं तो उनसे एक्सीडेंट हो सकता है, क्योंकि वो गाड़ी चलाते समाते उनको झपकी आ सकती है, वो सो सकते हैं। अब आप कैसे पहचानें कि किसको खर्राटे आते हैं और किसको स्लीप एपनिया की समस्या है? तो जो दोस्तों बहुत शरीर में भारी हैं, मोटे हैं, जिनकी गर्दन बहुत छोटी और मोटी है, कई लोगों की तो डबल चिन है, गर्दन दो दिख रही है, डबल चिन दिख रही है। ये जो ठुड्डी है यानी चिन है, ये अंदर को धसी हुई है जिसको रेट्रोग्नेथिया कहते हैं, या छोटी है जिसको माइक्रोग्नेथिया कहते हैं। जो अपनी शर्ट पहनते हैं उनका अक्सर कॉलर साइज, जैसे शर्ट आप खरीदते हैं ना, कहते हैं 40 नंबर की दो, 38 की दो, 42 की दो, तो जिनका कॉलर साइज 42 या 42 से ऊपर का आता है उनको पक्का खर्राटे भी आते हैं और उनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीपियां भी हो सकती है। अब हम कैसे जानें कि किसको क्या हो रहा है? तो ऐसे लोग जिनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और खर्राटे की तकलीफ है, वो दिन में जहां बैठेंगे, जब मौका मिलेगा वो सो जाएंगे। गाड़ी में बैठेंगे तो सो जाएंगे, सोफे पे बैठेंगे तो सो जाएंगे, टेबल पे बैठेंगे, चेयर पे बैठेंगे तो सो जाएंगे। इसके साथ साथ
रात भर उनको तेज खर्राटे आएंगे, उनकी नींद बीच बीच में खुलेगी, उनके साथ जो सो रहा होगा बताएगा कि खर्राटे तेज आते हैं, और अचानक उनके खर्राटे रुक जाते हैं और एकदम वो घबरा जाते हैं, पसीना निकलने लगता है, बेचैनी होने लगती है और फिर वो थोड़ी देर बाद फिर सो जाते हैं। ये रात भर चक्र चलता रहता है। तो ऐसे लोग जिनको रात जो मोटे हैं या और दूसरे मैंने लक्षण बनाए, जिनको खर्राटे आते हैं, जिनको स्लीप एपनिया की शिकायत हो सकती है, उनके लिए एक स्लीप स्टडी कराई जाती है। स्लीप स्टडी के बाद कारण पता लगता है, कितनी गंभीर बीमारी है ये पता चलती है और उसके हिसाब से उसका उपचार किया जाता है। हमारे रेस्पिरेटरी मेडिसिन विभाग किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में इसका पूरा डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट उपचार उपलब्ध है। दोस्तों, इसी संदर्भ में एक संस्था का भी गठन किया गया है, जिसका मुझे राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया। उस संस्था का नाम है स्नोरिंग एंड स्लीप रिलेटेड डिसऑर्डर सोसाइटी। इस संस्था का काम ही है कि खर्राटे और निद्रा संबंधी अन्य विकारों को समाज में जागृति पैदा करना, डॉक्टर्स को ट्रेनिंग देना, प्रशिक्षण देना। अभी हाल में भी हम लोगों ने डॉक्टर्स को 300 डॉक्टर्स का प्रशिक्षण भी किया है। तो देश में ये ऐसा एक पहलू है, देश में लगभग जो हमारे पुरुष वयस्क हैं वो 40% खर्राटे लेते हैं, महिला वयस्क जो हैं वो करीब 20% खर्राटे लेती हैं, 10% बच्चे भी ऐसे हैं जिनको खर्राटे आते हैं और इनसे संबंधित बीमारियां हैं। देश में लगभग 10 करोड़ से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जिनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की बीमारी है। इन सब के बारे में डॉक्टरों को प्रशिक्षित करना, समाज में जागरूकता फैलाना और उनको उपचार देना, जिसके कारण डायबिटीज जैसी बीमारियां, बीपी, हार्ट अटैक, स्ट्रोक, ऐसी बीमारियों की कमी आ सके और लोगों को हम बचाया जा सके, एक्सीडेंट कम हो, ये किया जा सके, ये उस संस्था का उद्देश्य है। आप सभी का और कोई सहयोग है तो हमें बताएं और इस जन भागीदारी में शामिल हों। अगर किसी को आपको लगता है मोटापा है, साथ में खर्राटे हो सकते हैं, तो उसकी जांच अवश्य कराएं। और अगर आप हमारे यहाँ आना चाहते हैं तो किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के रेस्पिरेटरी मेडिसिन विभाग में, जिसका मैं विभाग अध्यक्ष हूँ, वहाँ पर आप कभी भी किसी भी वर्किंग दिन आ सकते हैं और आप ये रेफरेंस भी दे सकते हैं कि आपका सर वीडियो देखा था, मुझे जांच करानी है। आपकी पूरी जांच होगी और उपचार भी होगा। नमस्ते। 8 मिनट।